बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम फ्रेंड्स। अल्हम्दुलिल्लाह आज आपके लिए लाए हैं बहुत ही ज़बरदस्त बकरे और ख़ूबसूरत बकरे। माशाल्लाह 50 बकरे हैं राजनपुरी गुलाबी में माशाल्लाह सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान पे ये बकरे मौजूद हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, जो भी दोस्त सीज़न लगाना चाहते हैं, कारोबार करना चाहते हैं, मेरे फार्म पे कल परसों मेरे फार्म पे आ जाएँ। और बकरों की उम्र 10, 11, 12 महीने माशाल्लाह उम्र है और सारे बकरे अल्हम्दुलिल्लाह कुर्बानी पे लगने वाले, 2 दांत होने वाले, गारंटी के साथ बकरे दूंगा। गुलाबी राजनपुरी में माशाल्लाह 50 बकरा मौजूद है। न्यू वीडियो 10 तारीख और दूसरा महीना 2021 सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान। तो दोस्तों अभी रब्ता करें और अभी ही कार्गो करवाएं और सुबह ये कल परसों मेरे फार्म पे आ जाएं, वो आपकी अपनी मर्जी है। 10, 15, 20, 30 जितने बकरे आपको चाहिए आपको इंशाल्लाह ताला मेरे फार्म से आसानी से मिलेंगे और दूसरों से रेट जायज़ मिलेगा। और ये नहीं है कि नेट पे रेट और हो, इधर सस्ता नेट पे लोग बोलते हैं, जब उनके पास जाओ डबल रेट हो जाता है। जो चीज़ नेट पे दिखाऊंगा, जो रेट इधर बोलूँगा इस रेट में इधर दूंगा आपको। लोगों की तरह कम रेट नहीं बोलूँगा, जो जायज़ बात साफ़ सुथरी सी बात है वो आपको बता दूंगा इंशाल्लाह ताला इधर ही। तो वीडियो को लाइक करना है और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है। सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान की न्यू वीडियो और ये 50 बकरे अल्हम्दुलिल्लाह खुद देख सकते हैं दोस्तों। अल्हम्दुलिल्लाह ये सीज़न लगा है। इस टाइम जो बकरा आपको फ़ी पुट्ठा मिलेगा 25,000 का एक बकरा मिलेगा, 100 रुपये भी कम नहीं मिलेगा। और रेट हमारे चेक करें, जानवर भी चेक करना है। इधर आए जब डेरा गाजी खान सजावल गोट फार्म पे विज़िट करें और ये चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने मौजूद हैं। और ये चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत माशाल्लाह बहुत अच्छे बकरे हैं और सारे ज़बरदस्त बकरे हैं। नंबर मेरा 0336 80 56 786। रेट ज़रूर चेक करें, क्वालिटी ज़रूर देखें, बकरे आके खुद चेक कर लें यहीं पे इंशाल्लाह ताला। लोगों की तरह ये वाला काम नहीं है जो ये काम करते हैं। बकरे कितने बड़े बड़े नज़र आते हैं लेकिन वो काम नहीं है। जो ये साफ़ सुथरा सा काम है वो आपके सामने ये खुद देख सकते हैं। बकरे भी सामने नज़र आ रहे हैं, जूम भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, रेट भी जायज़ है। 25 का एक बकरा अभी लो और 8,000 7,000 बकरा 6 महीनों में खा जाएगा। और इंशाल्लाह ताला 6 महीनों में अल्हम्दुलिल्लाह आपका फ़ायदा जो होगा 50, 60 का बकरा मैं नहीं बोलता, 70 का नहीं बोलता। इसमें कुछ बकरे 70, 80 का सेल होंगे, कुछ 45 का सेल होगा, कोई 40 का होगा, कोई 50, 55 का होगा। मुख्तलिफ पैसों में सेल होंगे और खिदमत आपने करनी है। गंदम खिलाए, वंडा खिलाएं, इनको अच्छी खुराक खिलाएंगे तो आपको रोज़ी मिलेगी। तो मेरे फार्म पर आपको 100, 200, 300 बकरा जितना लेना है, बड़े छोटे साइज़ में हर साइज़ में आपको मिलेगा, हर प्राइस में मिलेगा। और इससे जो दरमियाना साइज़ है वो इससे छोटा वाला जो साइज़ होगा वो 20 से 22,000 का मिल जाता है। लेकिन ये बड़े बकरे हैं, सारे अच्छे बकरे हैं, गुलाबी राजनपुरी हैं और 25 का पुट्ठा आपको मिल रहा है। 50 के 50 बकरे एक साथ जो दोस्त लेना चाहता है टोकन कर दे, सुबह मेरे फार्म पे चीज़ें देखें आपके सामने मौजूद होंगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर करें, फॉलो करें। सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान की न्यू वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने मौजूद बकरे 50 बकरे अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो को शेयर और लाइक और फॉलो करें। ये देखें जी 50 बकरा आपके सामने माशाल्लाह। चला फिर आके सारी चीज़ें खूबसूरती, हाइट माशाल्लाह, लंबाइयाँ, रोज़ी वाला माल है। इस तरह की खिदमत करें अल्हम्दुलिल्लाह। अपने पास बकरे ज़बरदस्त होते हैं मेरे पास और इंशाल्लाह ताला खिदमत के मेहनत किया हुआ जो है ना आपका जो है ना मेहनत की हुई अल्लाह ताला रागा नहीं जानता, रोज़ी मिलती है। मेहनत के पैसे आपको मिलेंगे, रोज़ी अल्लाह ताला देगा। रोज़ी वाला जानवर है, आपको पता है अच्छी चीज़ नहीं मिलती। और जो फार्म पे जानवर होते हैं जिम्मेवारी के गारंटी से मिलते हैं, दूसरी जगह पे आपको अच्छी चीज़ नहीं मिलती, नुक्स वाली चीज़ मिलेगी। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म पे ज़रूर विज़िट करें, चीज़ें चेक कर लें। आपकी आँखों के सामने माशाल्लाह बकरे देखें जी माशाल्लाह। ये सामने मेरा फार्म है, सजावल गोट फार्म आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं सजावल गोट फार्म, ठीक है जी। मेरे फार्म पे अच्छे से अच्छे बकरियाँ और बकरे मेरे पास मौजूद हैं। हर नस्ल का जानवर आपको मिलेगा इंशाल्लाह ताला सजावल गोट फार्म पे। जो ये नंबर मेरा 786 वाला है, 0336 80 56 786। ठीक है दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह ये आपके सामने मेरा फार्म देख सकते हैं। ये मुंदरे छतरे भी सेल होके जा रहे हैं। पूरे पाकिस्तान से मेहमान आते हैं हमारे फार्म पे, जानवर खरीदारी करते हैं। और ये आपके सामने क्वालिटी और ख़ूबसूरती आपके सामने। और ये मेरा गोट फार्म है। इधर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास बकरियाँ, बकरे, हर नस्ल का जानवर मौजूद है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, फॉलो करें। सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान। ये देखें जी माशाल्लाह बकरे मेरे।